नमस्कार, मैं योग गुरु राजेश। आज बात कर रहे हैं कफ एंड कोल्ड की। सर्दी के दिनों में कोल्ड की प्रॉब्लम अक्सर सभी लोगों को हो जाती है। तो इसका बहुत ही सरल मैं उपाय आपको बताऊंगा। आप 1 चम्मच अदरक का रस लें और 1 चम्मच शहद और लगभग आधा चम्मच नींबू का रस, इसको 1 कप गर्म पानी में मिक्स कर लीजिए। इस मिक्सर के साथ में आप टंकण भस्म लगभग 100 से 150 मिलीग्राम तक ले सकते हैं। मार्केट में अवेलेबल है, मिल जाएगी आपको मार्केट में, किसी भी कंपनी की आप ले लें, आयुर्वेदिक कंपनी की। तो इसके साथ में आप सुबह और शाम दोनों समय टंकण भस्म का प्रयोग करें। अदरक, नींबू और शहद के साथ जो है खाने के बाद लगभग आधा घंटा बाद खाने के इसका प्रयोग करें। साथ में आप ठंडी चीज़ें बिल्कुल न खाएं। चावल या मूली, आइसक्रीम, ऐसी चीज़ों को आप बिल्कुल बंद कर दें लगभग 1 वीक के लिए। गाजर, चुकंदर, मेथी, इन सब को आप ले सकते हैं। ये सब बहुत ही फ़ायदा करेंगी आपको। और सिट्रस फ्रूट का प्रयोग करें, जैसे कीनू, मौसमी, जो नेचुरल सिट्रस फ्रूट है वो आप लीजिए। इमली या अमचूर जैसा खट्टा आप नहीं लेंगे, इससे आपकी प्रॉब्लम बढ़ेगी। तो सर्दियों के दिनों में जो कफ का संचय हो जाता है, इसको ये जो मैंने आपको औषधि बताई अभी, आपके किचन में ही आपको आसानी से मिल जाएगी। तो इसका आप प्रयोग करेंगे तो आपके कफ का निष्कासन होगा, बॉडी से कफ बाहर निकल जाएगा और आपकी सर्दी की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। जिनके नर्वस सिस्टम वीक है उनको भी ये फ़ायदा करता है। साथ में आप सूर्यभेदी प्राणायाम का अभ्यास ज़रूर करें। सूर्यभेदी प्राणायाम आप अपने लेफ्ट नोस्ट्रल को बंद कीजिए, राइट नोस्ट्रल से धीरे धीरे श्वास लीजिए। श्वास लेने के पश्चात जालंधर बंद लगाएं, गर्दन को नीचे झुकाएं। लेफ्ट से बाहर छोड़िए, जालंधर बंद हटाते हुए। एक बार फिर से देखिए, राइट नोस्ट्रल से श्वास लिया, धीरे धीरे। जितना समय श्वास को लेने में लगता है उतना ही समय श्वास को अंदर रोकें, जालंधर बंद के साथ। लेफ्ट से छोड़ दीजिए। तो हर बार आपको दाएं नासिका से लेना है और बाएं से लेफ्ट से छोड़ देना है, श्वास को होल्ड करते हुए। तो इस सूर्यभेदी प्राणायाम का अभ्यास, इसे आप कम से कम 5 से 7 मिनट जरूर करें। तीसरा, आप 40 टाइम्स आप प्रेस कीजिए तो रनिंग नोज आपकी तुरंत बंद हो जाएगी। दोनों हाथों में इस पॉइंट को आप प्रेस जरूर कर लें। तो ये सब उपचार आपको उन सब दवाइयों से बचा लेता है जिनके बहुत ही साइड इफ़ेक्ट आते हैं, जो कफ को ड्राई कर देती है। और उस समय तो व्यक्ति को उनके फ़ायदे दिखते हैं, लेकिन उसके बाद उसके जो नुकसान होते हैं वो शायद आप सोच नहीं सकते, वो बड़े भयंकर होते हैं। तो इन सब चीज़ों का आप प्रयोग करें। सूर्यभेदी प्राणायाम, अदरक, नींबू, शहद और एक्यूप्रेशर आपको अभी बताया हमने। और खाने में ठंडी चीज़ें आप बिल्कुल ना लें। आप इन उपचारों को ज़रूर करें, निश्चित रूप से आपको लाभ होगा। आप लोग स्वस्थ रहें, निरोग रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ ओम शांति।